रमू का झोपड़ा गांव के एक कोने में हरियाली के बीच खड़ा था, जहां सुबह की धूप उसके छूते से आंगन में चमकती थी। शेरू और मोती दोनों कुत्तों के कान खड़े खेतों की तरफ दौड़ते, जहां रामू हल चला रहा होता थी और फसलों का नामो निशान मिट चुका था। रमू अपने झोपड़े के बाहर बैठा, आंखों में नामी लिए शेरू और मोती को देखता, जो उसके पास सर झुकाए लेते थे। उसने अपनी रोटी का टुकड़ा दोनों के सामने रखा, पर उनकी भूखी आंखें उसके दिल को छेद रही थी। हवा में सन्नाटा था, सिर्फ रामू के दिल के टूटने की आवाज सुनाई देती थी। साहौकर की बुलॉक कार्ट गांव के धूल भरे रास्ते पर आई, और उसकी आवाज से शेरू और मोती भौंक उठे। साहौकर का चेहरा कठोर, आंखें नपातुला फायदा देखती थी। रामू के हाथों में पसीने की बूंदें थी जब उसने शेरू और मोती के गले पर हाथ रखा। शहर का घर एक ऊंची दीवार के पीछे था, जहां शेरू और मोती जंजीरों में बंधे एक छोटे से कोने में पड़े थे। खुले खेतों की आजादी अब एक सपना थी। उनके कान झुके हुए, आंखें उदास, रमू की याद में हर पल तड़पते। शहर की आवाजें, लोगों का शोर, गाड़ियों की चीख उनके लिए अनजान थी। रात के अंधेर में शेरू ने अपनी जंजीर पर जोर लगाया, और एक झटके में वो टूट गई। मोती के साथ वो शहर की सड़कों से निकाल पड़ा, जहां चांद की रोशनी उनका रास्ता दिखाती थी। भूख और थकान से दोनों कमजोर थे, पर रामू के प्यार ने उनके पैरों में जान डाल रखी थी। झोपड़ा खाली पड़ा था, जहां कभी रामू की हंसी गूंजती थी। शेरू और मोती उसके आंगन में बैठ गए, उनकी आंखें हर कोने में रामू को ढूंढ रही थी। पड़ोसियों की आवाज सुनाई दी, जो रामू के शहर जाने की बात कर रहे थे। मोती थाकन और भूख से टूट चुका था, शेरू के बगल में लेट गया। उसने अपनी आखिरी सांस ली। दिन गुजार गए, और शेरू झोपड़े के बाहर बैठा रहा। उसकी आंखें रास्ते की तरफ टिकी थी, जहां से रमू आता था। हवा में ठंडी लौ आती, और गांव के लोग उसकी वफादारी की बातें करते। शेरू की सूखी मिट्टी से ढकी खाल अब भी उसकी उम्मीद को छू पा नहीं सकती थी। हर सुबह वो उठकर एक बार रास्ता देखता,